ਤੁਸੀਂ ਕੋਈ ਬਰਥ ਸਰਟੀਫਿਕੇਟ ਤੇ ਲਿਖ ਕੇ ਪੈਦਾ ਨਹੀਂ ਹੋਏ ਕਿ ਅਸੀਂ ਨੇਤਾ ਬਣ ਸਕਦੇ ਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਛਿੱਤਰ ਮਾਰ ਕੇ ਪੰਜਾਬ ਚੋਂ ਕੱਢਾਂ ਇਹ ਤਾਂ ਜਿੱਤਣ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਆ ਅਸੀਂ ਇਹ ਸਮਝਦੇ ਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇਸ ਵਾਰ ਚੋਣ ਨਿਸ਼ਾਨ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਪਦਾ ਦੇਣਾ ਸਾਡੇ ਤਾਂ ਲੋਕ ਟੁੱਟੀਆਂ ਜੁੱਤੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਸੰਭੀ ਬੈਠੇ ਆ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਹਾਰ ਬਣਾ ਕੇ ਨਵੰਬਰ ਦਸੰਬਰ ਦੇ ਮਹੀਨੇ ਜਦੋਂ ਇਹ ਚਿੱਟੇ ਕੁੜਤੇ ਪਜਾਮੇ ਪਾ ਕੇ ਮਾਵਾ ਲਾ ਕੇ ਆਉਣਗੇ ਉਦੋਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਗਲਾਂ 'ਚ ਪਾ ਕੇ ਪਿੰਡ ਦੀ ਜੂਹ 'ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਕੱਢਾਂ सत श्री अकाल आर एम बी टैलीविजन देख रहे हो मैं हाँ जस गरेवाल संयुक्त मोर्चे की कॉल के उपर अज जिहड़ा तेल दियां ते गैस दियां वधियां कीमतां दे खिलाफ रोस प्रदर्शन शांतिपूर्वक रोस प्रदर्शन की जिहड़ी कॉल सी शांतिपूर्वक रोस प्रदर्शन किया जाना है। मेरे इस वक्त तुसीं जिहड़ी टीवी स्क्रीन के उपर तस्वीर देख रहे हो जिहड़े ट्रैक्टर ने मोटरसाइकिल ने गड्डियां ने एक साइड ते लगा के जिहड़ा प्रदर्शन किया जा रहा है। मेरे नाल बापू जी होणगे। बापू जी स्वागत है। सत श्री अकाल। थोड़े चैनल राही देखदे लोकां दा पहलां तां सारयां नूं सत श्री अकाल। बलदेव सिंह संदोहा भारतीय किसान यूनियन एकता सिद्धूपुर जिला बठिंडा के प्रधान। सो जो अज असी संयुक्त मोर्चे की कॉल के उत्ते पूरे भारत के हर कस्बे दे विच हर शहर के विच असी कोशिश की है कि जिहड़ी केंद्र की सरकार आ सत्ता दे विच उहनूं घट्टो घट्ट गूंगी बोली सरकार नूं उहदे कन्नां तक आवाज पहुँचाई जाए और उहनूं सुत्ती नूं जगाया जाए कि जिहड़ियां कीमतां दे विच वाधा होया है जबरदस्त जिहड़ा लोड़ तो वध वाधा होया हर वर्ग का हर समाज दे विच कोई भी चुल्हे का जिहड़ा कारोबार करन वाला हैगा उहते बोझ पिया जिहड़ा अपना ढो ढोहाई वाला काम कर रहा उहते बोझ पिया जिहड़ा जिन्हें मुल लै के चीज़ खानी हैगी उहते बोझ पिया हर वर्ग के जिहड़ा समाज दे विच हर वर्ग है जिहड़ा उहते दे ਇਹਦਾ ਜਿਹੜਾ ਬੋਝ ਹੁੰਗਾ ਰਾਜ ਦੇ ਜਿਹੜਾ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਣ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਸੀ ਸੰਯੁਕਤ ਕਿਸਾਨ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਕੌਲ ਸੀ ਹੁੰਗਾਰਾ ਕਿੱਦਾਂ ਦਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ? ਹੁੰਗਾਰਾ ਸਾਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਅੱਜ ਦੇ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਦੀ ਕਾਲ ਤੇ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦਿੱਤਾ ਹੋਏਗਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਹੁੰਗਾਰਾ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਦੇਖਿਆ ਹੈਗਾ ਲਗਭਗ ਜੇ ਆਪਾਂ ਬਠਿੰਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਗੱਲ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਬਠਿੰਡੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੀ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਹਿਰ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਸ ਕਾਲ ਨੂੰ ਲਾਗੂ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਆਮ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲੇ ਨੇ ਘਰਾਂ ਤੋਂ ਤੇ ਬਾਹਰ ਘਰਾਂ ਦੇ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਆਪਦਾ ਕਰ ਰਹੇ। ਇੱਕ ਬਾਪੂ ਜੀ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੜੂਨੀ ਹੋਰਾਂ ਦਾ ਕੱਲ੍ਹ ਬਿਆਨ ਆਉਂਦਾ ਉਹਦਾ ਕਹਿੰਦੇ ਆ ਕਿ ਜੇਕਰ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਜਿਹੜੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਕਿਸਾਨ ਆਗੂ ਆ ਜੇਕਰ ਉਹ ਸਿਆਸਤ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਗੇ ਤਾਂ ਸਿਆਸਤ ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਬਦਲ ਸਕਦੀ ਆ। ਕਿਵੇਂ ਦੇਖਦੇ ਹੋ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ? ਜਿਹੜਾ ਗੁਰਨਾਮ ਸਿੰਘ ਚੜੂਨੀ ਦਾ ਬਿਆਨ ਹੈਗਾ ਸੋ ਜਿਹੜੀ ਸੋਟ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਗਭਗ 450 ਤੋਂ ਉੱਪਰ ਸੰਗਠਨ ਨੇ ਉਹ 450 ਸੰਗਠਨ ਦੇ ਆਪਣੇ ਆਪਣੇ ਇਕੱਲੇ ਇਕੱਲੇ ਸੰਗਠਨ ਦੇ ਵਿਚਾਰ ਹੋ ਸਕਦੇ ਆ ਪਰ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਉਸ ਬਿਆਨ ਦਾ ਖੰਡਨ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਮੁੱਢ ਤੋਂ ਨਕਾਰਿਆ ਕਿ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਵੀ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਪਾਲਸੀ ਨਹੀਂ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਅੰਦੋਲਨ ਚੱਲਦਾ ਹੈ। ਇਸ ਅੰਦੋਲਨ ਨੂੰ ਸਾਡੇ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਬਿਆਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਕਿਤੇ ਧੱਕਾ ਲੱਗੇ ਮਤਲਬ ਜਾਣੀ ਨੁਕਸਾਨ ਹੋਵੇ ਔਰ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਲਾਲਸਾ ਨਹੀਂ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਇਹੋ ਜਿਹੀ ਵਿਚਾਰ ਨਹੀਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਸੱਤਾ ਬਦਲਣੀ ਹੈ ਔਰ ਸੱਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ। ਅਸੀਂ ਤਾਂ ਸੱਤਾ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੰਯੁਕਤ ਮੋਰਚੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਰਹਿ ਕੇ ਜਿਹੜੀ ਸੱਤਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕ ਬੈਠੇ ਨੇ ਜਿਹੜੀ ਸੱਤਾ ਲੋਕ ਭਾਲਦੇ ਨਾ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਵਿੱਚ ਰਹਿੰਦਿਆਂ ਸੁਧਾਰ ਕਰਨਾ। ਅਤੇ ਬਿਜਲੀ ਸੰਕਟ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ ਹੋਣਗੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਪਿਛਲੇ ਦਿਨਾਂ ਤੋਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੇ? ਕਿਸਾਨ ਵੀਰ ਜਿਹੜੇ ਝੋਨਾ ਕਿਸਾਨ ਭਰਾਵਾਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸੁੱਕ ਰਿਹਾ ਉਸ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਕਿੱਦਾਂ ਦੀਆਂ ਗਤੀਵਿਧੀਆਂ? ਉਹ ਦੇਖੋ ਜਿਹੜਾ ਬਿਜਲੀ ਨੂੰ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਆ ਰਿਹਾ ਉਹ ਬਿਜਲੀ ਦੀ ਸਮੱਸਿਆ ਜਿਹੜੀ ਬਹੁਤ ਗੰਭੀਰ ਹੈ। ਕਹਿਣ ਦਾ ਭਾਵ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਰਾਜਨੀਤਿਕ ਪਾਰਟੀਆਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਫਾਇਦੇ ਲਈ ਫੇਰ ਬਦਲ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ ਕਿ ਆਪਾਂ ਇੱਥੇ ਜਿੱਥੇ ਖੜ੍ਹੇ ਹਾਂ ਦੇਖੋ ਆ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਡਾ ਜਿਹੜਾ ਥਰਮਲ ਹੈ ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਗਿਣਤੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਬਿਜਲੀ ਪੈਦਾ ਕਰਦਾ ਸੀ ਸਰਕਾਰੀ ਸੀ ਔਰ ਇਹਨੂੰ ਬੰਦ ਕੀਤਾ। ਬੰਦ ਕਰਕੇ ਜਿਹੜੀ ਇਹ ਜਗ੍ਹਾ ਸਾਡੀ ਲੋਕਾਂ ਨੇ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਉਹ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਅੱਜ ਆਪਣੇ ਉਹਨਾਂ ਆਪਦੇ ਤੇ ਚਹੇਤਿਆਂ ਨੂੰ ਕੌਡੀਆਂ ਦੇ ਭਾਅ ਕਰੋੜਾਂ ਦੀ ਜ਼ਮੀਨ ਆ ਜਿਹੜੀ ਵੰਡ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੇ ਨੌਜਵਾਨ ਵਰਗ ਆ ਬਾਈ ਦੇ ਨਾਲ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰਾਂਗੇ। ਬਾਈ ਪਹਿਲਾਂ ਤਾਂ ਇੱਕ ਦੱਸਿਓ ਕਿ ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਦੀ ਕਾਲ ਨੂੰ ਜਿਵੇਂ ਪਹਿਲਾਂ ਆਖਿਆ ਜਾਂਦਾ ਸੀ ਕਿ ਯਾਰ ਇਹਦੇ ਵਿੱਚ ਇਕੱਲੇ ਸਿਰਫ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੁੰਦੇ ਅੱਜ ਦੀ ਕਾਲ ਜਿਵੇਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਤਪਦੀ ਧੁੱਪਾ ਹਨ ਆਪਾਂ ਖੜੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਕਿਵੇਂ ਦਾ ਹੁੰਗਾਰਾ ਨੌਜਵਾਨ ਵਰਗ ਵੱਲੋਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ? ਬਿਲਕੁਲ ਜੀ, ਸਰਕਾਰ ਦੁਆਰਾ ਜਦੋਂ ਦਾ ਸਾਡਾ ਅੰਦੋਲਨ ਚੱਲਿਆ ਉਦੋਂ ਦਾ ਹੀ ਇਹਨੂੰ ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਪੱਧਰ ਤੇ ਬਦਨਾਮ ਕਰਨੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਚਾਲਾਂ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਚੱਲੀਆਂ ਪਰ ਉਹ ਕਿਤੇ ਵੀ ਚਾਲਾਂ ਸਫਲ ਨਹੀਂ ਹੋਈਆਂ। ਅੱਗੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਕਿ ਕਿਸਾਨ ਜਥੇਬੰਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਉਹ ਬਜ਼ੁਰਗਾਂ ਦੇ ਸਿਰ ਤੇ ਚੱਲਦੀਆਂ ਪਰ ਅੱਜ ਇੱਕ ਤਿਹਾਈ ਬਜ਼ੁਰਗ ਹੈ ਤੇ ਦੋ ਤਿਹਾਈ ਨੌਜਵਾਨ ਹੈ। ਇਕੱਲਾ ਅੱਜ ਹੀ ਨਿਗਾ ਇਹ ਹਰੇਕ ਜ਼ਿਲ੍ਹੇ ਦਾ ਹਰੇਕ ਸੂਬੇ ਦਾ ਮੰਜਰ ਹੋਇਆ ਖੜਾ ਕਿਉਂਕਿ ਨੌਜਵਾਨਾਂ ਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗ ਚੁੱਕਿਆ ਹੈ
कि पूर्ण तौर पर सरकार साढ़े जेडे हक है वह दबी बैठी है तो नौजवान वर्ग है उन्होंने उन्होंने को दलेरी है तो जे सा बजुर्ग है इन्होंने सानू सोच देनी है इन्हों की सोच न आपकी दलेरी ये मसले है जेडे इन्हों तो खो के हल करावे। अच्छा की लगता बई जेकर हूँ आप इस चीज़ को बदलना जिमें 2022 की सियासत आ कुर्सी पंजाब की आने वाली आ सारे जेडे आगू आ हूँ जिदा सियासी आगू आ तो वह भी आ रहा किसानों के कि असी किसानों के नाल हाँ कि भी लगता कि हूँ कुर्सी देख रही है तो जो किसानों के मगरली वोट आ जी अपने वाल की जा सके एक पास आम आदमी आँदी आ अकाली दल आ चाहे कांग्रेस आँदी है की लगता जेकर किसानों के कुछ नेता निकल के इधर आने की लगता अभी सियासत को बदल सकते हैं। हाँ बिल्कुल जी जे सियासी लोग है आम तौर पर कह देंगे कि जेडे किसान है वो वोटों लिए बैठे है तो असी इन्हों इस गल की निंदा नहीं करते असं ये कहने कि सोडे तुसी कोई बर्थ सर्टिफिकेट पर लिख के पैदा नहीं हो कि असी नेता बन सकते हैं ये लोग है जनता जनार्दन है जिन्हों का तुसी लंबे समय तो खून चूसिया जे कोई नौजवान कोई चंगी सोच वाला वर्ग अगे आऊगा तो असी स्वागत करांगे। सिद्धूपुर जथेबंदी के नाम से मैं सिद्धूपुर च बिलोंग करदा तो मैं कहना कि साडी जथेबंदी का कोई एजेंडा नहीं गा कि असी वोटों लिए खड़े होइए पर इंडिविजुअल तौर पर जे मैं इतों पुछो तो जे कोई नौजवान चंगी सोच ना खड़ा होगा तो साढ़े वालों बहुत व्डे पद्धर से हंगारा दिता जाऊ। चरूनी साहब वालों भी जो कल परसों बयान आता है उन्होंने भी यही कहा कि जेकर किसान आगू पंजाब की सियासत के जेकर सियासतदान बैठ सकते हैं सियासतदान उस कुर्सी के उपर बैठ सकते काबज हो सकते उन्होंने पुत पोते हो सकते तो फिर साढ़े किसान आगू क्यों नहीं हो सकते। बिल्कुल बिल्कुल जी मैं पहला जो जवाब दिता वो इस गल मतलब मिलता जुलता है क्योंकि ये मैं पहले ही कह चुके कि इकला इन्होंने सुख के नहीं जमे ये कि इन्हना नहीं बनना है सो चरूनी साहब का जो बयान है उन्हें इन्ना कि इन्हों जड़ा जरूर हिलातियां होणगियां रात सुते नहीं होने कि जिहड़ी चीज़ तो असीं डरदे सीगे किसान जथेबंदियां उस गल ते आ गईयां सो हजे समां पिया नीतियां बहुत बन गईयां जे आउणा पिया तां इह मैदान च भी कुद्दांगे पर इह जिहड़े काले कानून आ इह भी रद्द करावांगे ते जिहड़ा देश कारपोरेट घराणियां नूं लंबे समें लई वेची बैठे है उहनां नूं छित्तर मार के पंजाब चों कढ़ांगे। ये जिहड़ा विरोध आ बई जिद्दां बीजेपी का विरोध तो पूरे देश भर दे विच हो रहा पर फिर भी बीजेपी किते ना किते आपदा दावा करदी है कि पंजाब दे विच इस वार असी काबज होवांगे पंजाब की कुर्सी जिहड़ी असी सांभांगे की लगता किसानां दे विरोध के सामने बीजेपी भाजपा टिक पाऊ। बिल्कुल बिल्कुल जी ये वादे कर देंदे आ जां बोल जांदे आ एसी कमरियां च बैठ के कि 117 दियां 117 सीटां जितांगे पर फिर ये भजदे भी बहुत छेती आ वोटां मंगण तां अक्सर साडे लोकां तों ही आउणा है असी तां पहलां भी इन्हां दी संदूखड़ी है जिहड़ी मलोट तों भरी सी इत्थे भी असी चोन निशान लई खड़े सीए सातों मोहरां लवा के नहीं लगाए संदूखड़ियां जिहड़ियां एम्स मूहरों खाली लैके भज गए सो साडे वल्लों तैयारी आ के चोन निशान दिखाओ असी तुहानू वोटां पाउण दी जिहड़ी तैयारी है वो छित्रां नाल खिच्ची बैठे सो लोकां दे गुस्से का शिकार होण लई इहो जिहे जिहड़े बयान है वो ना दिया करो लोग है जिहड़े तुहाडियां लूंबड़ चालां पूर्ण तौर पर समझ चुके ये तो जितण दी गल करदे है असी इह समझदे आ कि इन्हां ने इस वार चोन निशान भी नहीं आपदा देना। अच्छा एक चीज़ होर की लगती है बई क्योंकि जो हम बापू जी हो रहे खड़े शायद बापू जी होर ने भी अपनी उम्र के चीज़ नहीं देखी होनी कि जिस हिसाब के नाल लीडर का हुण विरोध हो रहा जदों लीडर साढ़े पिंडां दे विच आउंदे सी असीं चाह लैके उन्हां अगे हुंदे सी बदाम लैके उन्हां अगे हुंदे सी पर इस बार माहौल अलग आ माहौल गरमाया होया की लगता भी किसानी संघर्ष ने असर पूरे सियासत ते डूंगा पाया। बिल्कुल जी किसानी संघर्ष ने कल्ले बिल ही नहीं रद्द कराउणे जिहड़ा किसानी संघर्ष आ उहने इन्ना कु मसला हल करवा देणा है कि आने वाले समय से कल्ले कल्ले सियासी लीडर तो साढ़े जिहड़े बच्चे आ वो भी जवाब मंगणगे असीं पिंडां च पूर्ण तौर पर बोर्ड ला चुके हैं कि साडे पिंड की जूह च वड़ना सियासी आगुआं लई सख्त मना सो साडे तां लोक टुट्टियां जुत्तियां जिहड़ियां उह सांभी बैठे कि इन्हां दे हार बना के नवंबर दसंबर के महीने जदों ये चिट्टे कुर्ते पजामे पा के मावा ला के आउणगे उदों इन्हां दे गलां च पा के पिंड की जूह चों बाहर कढ़ा। तो की लगता फिर हुण जिहड़े ये वादे करनगे लगता भी हुण सोच समझ के करनगे भी जिन्ने क पूरे हो जाणगे जिहड़े पिछले वादे कीते सी जदों हुण आगू ये आउंदे आ लीडर आउंदे आ तां असीं जवाब मंगदे आ कि भाई जवाब दिओ की मंगदा भी है की लगता गा भी ऐतकी जिहड़े सोच समझ के वादे करनगे। बिल्कुल बिल्कुल जी इस बार सरकार नूं भी पता लग चुका जे कि जिहड़े किसान अंदोलन है उन्हें लोग इन्ने क सचेत करते कि इन्हां दीआं जिहड़ियां इहो जिहियां झूठे वादे आ उन्हां ते लोक नहीं खरे उतरनगे जां इह लोक इन्हां ते यकीन नहीं करनगे सो कुछ कर लैन जी ऐतकी जिहड़ियां मर्जी वादे कर लैन जो मर्जी कर लैन असी उन्हां दा खंडन करते रहांगे इन्हां दा जिहड़ा दुद्धों पानी छानदे रहांगे ते इन्हां नूं हराउणा साडा दूजा मंतव है। आखिरी की सुनेहा की रहेगा सरकार दे लई? आखिरी सुनेहा सरकार लई इह है जी कि असी शांतमई आपदा अंदोलन कर रहे हैं आपदे हक्कां लई खड़े हैं लूंबड़ चालां चलणियां बंद करो ते जिहड़े लोकां दा खून चूसदे हो इन्हां नूं पूर्ण तौर पर बंद करो नहीं असी जानदे हैं जोकां नूं किवें पिंडे तों लाउणा है। भाजी तुसीं समय समय तां तुहाडा बहुत बहुत बड़ी मेहरबानी जी बड़ी। सो मेरे मगर जिहड़ियां तुसीं इस वक्त तस्वीरां जिहड़ियां ने उह देख रहे हो बठिंडे दे विच असीं कन्हैया चौंक ते असीं जिहड़ा इस वक्त खड़े आ मेरे मगर दीआं जिहड़ियां पिछे दीआं तस्वीरां ने जिद्दां संयुक्त किसान मोर्चे की कॉल सी कि भाई
रोस जरूर करना, वधियां हुई कीमतों के खिलाफ रोस करना, पर रोस जिहड़ा करना आ उह शांतमई करना, तो शांतमई तरीके नाल रोस हो रहा। हालांकि पुलिस प्रशासन जिहड़ा जरूर इत्थे मौजूद आ, पर रोस तुसीं देख रहे होंगे, रोस जिहड़ा बिल्कुल शांतिपूर्वक हो रहा। एक साइड के उपर ट्रैक्टर ट्रॉलियां अपने जिहड़े साधन ने कारण उन्हां नूं एक साइड ते लगाया जांदा, उस तों बाद रोस जिहड़ा कालियां झंडियां भी ने, यह रोस किस चीज़ के विरुद्ध आ? रोस तेल दीआं कीमतां दे विरुद्ध आ, डीजल दीआं कीमतां दे विरुद्ध आ, गैस दीआं कीमतां दे विरुद्ध आ, जिहड़ियां दिन ब दिन असमानी चढ़दियां जा रही ने। जिहड़ी संयुक्त किसान मोर्चे की एक कॉल सी कि भाई हॉर्न जिहड़े असीं एक तो दो मिनट, पाँच मिनट, सत्त मिनट हॉर्न बजाउणे, इस वक्त तुसीं तस्वीरां जिहड़ियां ने देख रहे हो टीवी स्क्रीन के उपर, जिहड़े हॉर्न जिहड़े आ बजाए जा रहे आ। ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਵਹੀਕਲ ਇੱਥੇ ਆਏ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ 2 ਘੰਟੇ ਦੇ ਲਈ ਕਰਨਾ ਸੀ, ਸੋ ਹੁਣ ਜਿਹੜੇ ਆ ਹਾਰਨ ਵਜਾਏ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਟੀਵੀ ਸਕਰੀਨ ਦੇ ਉੱਪਰ ਤਸਵੀਰਾਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਹੋ, ਸਾਈਡ ਦੇ ਉੱਪਰ ਸ਼ਾਂਤੀਪੂਰਵਕ ਪ੍ਰਦਰਸ਼ਨ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਹੋਇਆ ਆ। किसानी की हर खबर के नाल जुड़न के लिए RMB टैलीविजन के नाल जरूर तुसी जुड़े रहो, इदां दीआं रिपोर्ट्स लैके अगे भी हाजिर होंदे रहांगे। हुण अपने दोस्त जस गरेवाल दे इजाजत, देखते रहो RMB टैलीविजन। धन्नवाद जी।